गोदी जाएगा। मिठू मेरे पास आएगा मिठू। मिठू क्या हुआ मिठू? खाना खाएगा मिठू? हाँ भूखी लगा है तुमको? मिठू को भूखी लगा है? हाँ हाँ खाना चाहिए मिठू। मिठू कैसे बोलता है मिठू? धीरे धीरे एकदम बोलो। फिर से बोलो। मिठू कैसे कैसे करता है तुम? कहाँ आएगा? इधर आएगा मिठू। इतना धीरे धीरे बोल रहा है, खाना नहीं खाया है? भूखे है तुम? मिट्टू को खाना नहीं मिला है, भूखी लगा। हाँ खाना चाहिए। मिट्टू को खाना चाहिए, भूखी लगा है मिट्टू को, है ना मिट्टू? मिट्टू बोलो बोलो। मिट्टू मिट्टू मेरे पास आएगा? अरे अरे गोदी में चढ़ेगा? कैसे चढ़ेगा? चढ़ो मिट्टू। मिठू मिठू बोलो बोलो। मिठू को खाना चाहिए है ना? मिठू को खाना चाहिए है ना? अरे कैसे कर रहा है मिठू?